हाय गाइस, तीसरे पार्ट में आपका वेलकम है। ये वापस हमारे चिक्स आ गए। देखें, हाथ में है। ये देखें, काफ़ी बड़ा हो चुके हैं। ये मेरे पास 2 हफ्तों से आए हुए हैं। ये भी छोटे छोटे से ही लाया था मैं। ये देखें, ये देखें, वो मुर्गी है जो अभी फेंकी थी। ये मुर्गा देखें आप, ये देखें, ये देखें। और ये फार्मी है हमारे पास। फार्मी भी चूज़े हैं हमारे पास, देसी भी हैं और पिजन्स भी हैं। पिजन्स इस वाली वीडियो में नहीं आएंगे, सॉरी गाइस। ये देखें, मैं अभी इस वाली जुमरात को लाया था। ये देखें, ये रहा, ये देखें। इनको ज़्यादा पानी नहीं देते और जो मैंने आपको वो बताया, ये इनकी खुराक वो देते। ये हमारे पास काफ़ी बड़े ये देसी चूज़ों से भी पहले आए हुए हैं। ये देसी चूज़ों से भी पहले आए हुए हैं। यहाँ पर काफ़ी बड़े हैं। इनको हमारे पास 3 वीक हो गए। ये देखें, मेरे पास टोटल 6 चूज़े हैं। पानी पी रहे हैं। इनको ज़्यादा पानी नहीं देते, वरना ये और ज़्यादा पानी नहीं देते और फिर ये इनकी आदत होती है नहाते हैं। इनको ज़्यादा नहलाया मत करें, वरना इनके कलर चिपक के ये मर जाते हैं। और इनको ज़्यादा दाना भी नहीं खिलाएं। मैं इनको सुबह के टाइम आके खिलाता हूँ। कभी कभार डाल देता हूँ थोड़ा दाना, वरना इनको मेरे चूज़े ज़्यादा हैं इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा डाल देता हूँ दाना। लेकिन मैं इसको शाम में हटा लेता हूँ दाना। देखिए गाइस, बस हमने अब खिला दिया इनको दाना। इनको ज़्यादा दाना खिलाना भी नहीं चाहिए, वरना इनका पोटा लटक जाता है तो ये मर जाते हैं गाइस। और एक ये वाली आती है फीट मोटी वाली, ये इनको नहीं खिलाया करें, क्योंकि इनके हलक में ये खा नहीं पाते और ये मर जाते हैं फिर। ये देखें गाइस, कमेंट में बताएगा चूज़े कैसे हैं। वाइट वाला सिर्फ सबको काटने में ही लगा रहता है।